हेलो गाइस। तो आज हम करने जा रहे हैं सीतोफलादि चूर्ण निर्माण। इसके लिए हमने लिया है 16 पार्ट ऑफ सीतोफला शर्करा, जिसे शक्कर भी बोलते हैं, 8 पार्ट्स ऑफ वंशलोचना, 4 पार्ट्स ऑफ पिप्पली एंड 1 पार्ट ऑफ त्वक दालचीनी एंड 2 पार्ट्स ऑफ एला इलायची। ये सबको सेपरेटली 1 बाय 1 खल्व यंत्र पे ट्रिक्चुरेट करना है और अच्छे से पाउडर बना लेना है। फिर इसे छान लेना है। छानने के बाद ये जो चूर्ण है इसको यूज़ किया जाता है श्वास संबंधी रोगों के लिए एवं सर्दी खांसी के लिए। और ये रहा हमारा ग्रुप फोटो। थैंक यू फॉर